नमस्कार, खबर एक्स्ट्रा में आपका स्वागत है। मैं हूं अबुल नस्र इकबाल और आज हम बात करेंगे एक ऐसी टेक्निक के बारे में जिसमें देखते ही देखते बाल लंबे हो जाते हैं। हम आपको उस टेक्निक के मास्टर से भी मिलवाएंगे जो आपको बताएंगे कि कैसे आप अपने बाल को खूबसूरत और लंबा बना सकते हैं। तो देखते हैं कैसे होता है बाल बढ़ाने का ये खेल, कैसे मिनटों में बाल लंबे हो जाते हैं। क्या दिया जाता है और बस बाल हो गए लंबे। Marvin Devine, Jordan. Let's give them what they want. I'm on a mission, I'm focusing on my vision. Never see competition, cause all I know is I'm winning. Always knew I was different, I knew it since the beginning. I told them they never listen, but now they see that I'm gifted. I really put in the work, risking for my reward. Put my feet in the dirt and also water the soil. Eat products for dinner, I'm screaming out, give me more. I know my future is brighter, that's why I gotta endure. Getting hot now, y'all gon' feel the burn. I was patient, I was waiting, now it's finally my turn. You ain't know, you gon' learn. You don't eat, you gon' starve. That's the reason every season I'ma keep on going hard while I'm breathing. Have a reason to keep working for it all. Got a family to feed, I gotta be there when they call. Want the house with the lake, with the gates and the cars. Want the wraith with the stars, have it all before I'm gone. I want it all before I'm gone. Keep on grinding till the morn. If you're sleeping on me, keep on snoring. I want it all before I'm gone. कहाँ से आप? सर भोपाल से हूँ, गोविंदपुरा से। क्या करते हैं आप? मैं जॉब करता हूँ। ओके। आपने आइडियल फैमिली सैलून में बोटॉक्स ट्रीटमेंट कराया है, किस पर्पज से कराया है? मेरे हेयर कट करवाए थे मैंने और स्ट्रेटिंग भी करवाई थी, तो वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बर्न हो गए थे। अच्छा, स्मूथनिंग कराया था तो उससे आपके बाल पूरी तरह से जल गए थे जी। तो फिर आपने क्या ट्रीटमेंट कराया है? मैंने बोटॉक्स ट्रीटमेंट करवाया है। ओके। और उससे काफ़ी ज़्यादा मेरे बाल सॉफ्ट हो गए और स्मूथ लग रहा है। तो आपके बाल जले हुए महसूस हो रहे हैं या फिर नहीं हो रहे हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं हो रहा है। अब पहले तो बहुत ज़्यादा बर्न थे, अब तो बिल्कुल सही हो गए। अच्छा, स्मूथ लग रहे हैं जी। तो आप अदर्स लोग को क्या सजेस्ट करना चाहेंगे? बिल्कुल यही सजेस्ट करना चाहूँगा कि जिसके भी बाल बर्न हो गए या किसी कारण से डैमेज हो गए है ना, तो वो जरूर आइडियल सैलून पे आए और बोटॉक्स का ट्रीटमेंट करवाए। तो आप यहाँ आकर काफी खुश हैं? बहुत ज्यादा खुश हूँ। आपको यहाँ का रेफरेंस किसने दिया, कहाँ से मिला? मेरा फ्रेंड है, वो यहाँ पे अभी आपके साथ है वो? जी बिल्कुल। कहाँ पर है? जी बगल में है, सोमनाथ जी। हाय सोमनाथ जी। तो आपने इनको यहाँ का रेफरेंस दिया था? हाँ, मैंने दिया। ओके। तो आप यहाँ पे कितने सालों से आ रहे हैं? मैं तो बचपन से ही आ रहा हूँ उनके पास। अच्छा, आप मतलब यहाँ के फैमिलियर्स कस्टमर कम फैमिलियर्स मेंबर हैं। ओके। आकाश जी, आपका वीडियो कैप्चर किया जा रहा है, ये आइडियल सैलून के प्रमोशन के लिए यूज कर सकते हैं? जी बिल्कुल सर। ओके, थैंक यू। For non-surgical hair replacement and treatment and any type of hair issue, please contact to the Ideal Saloon.